अस्सलाम वालेकुम। सियाल पिजन की तरफ से माहर वकास आपकी खिदमत में एक न्यू व्लॉग के साथ। आज मैं आपको खूबसूरत शौक दिखाने वाला हूँ माहर अंसर हुसैन साहब के पट्ठों का। माशाल्लाह एक से बढ़कर एक नायाब पट्ठा है और आप भी देखकर खुशगवार होंगे। और जो लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर चुके हैं उन सब का बहुत शुक्रिया, और जो व्यू करते हैं उन सब का भी बहुत शुक्रिया। ऐसे ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब करते रहें, लाइक करें ताकि आपको मज़ीद अच्छा शौक देखने को मिले। मिलते हैं जी, आए आपको अब शुगल दिखाते हैं कबूतरों का। ये देखें गाइस, अब आपको शुगल दिखा रहा हूँ कबूतरों का। एक एक कबूतर का शौक भी करते जाएं। कैसा शुगल है वो भी कमेंट्स में बताया करें गाइस। दोस्तों, आप सबकी सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है, ऐसे ही मुझे सपोर्ट करते रहें। मज़ीद आपको अच्छे से अच्छा शौक दिखाऊंगा इन सब का। माशाल्लाह शौक करते जाएं, एक एक कबूतर का शौक करें। उड़ा के भी आज दिखाऊंगा, दोस्तों की फरमाइश थी कि इनको उड़ा के भी दिखाया करें। ये देखें गाइस, इनमें कुछ अभी पट्ठे तैयार हो रहे हैं जिसकी वजह से असीलों का शौक भी कर रहा हूँ। असीलों का शौक भी बताया करें कैसा शौक कर रहा हूँ। ये देखें गाइस, उड़ा दिए मैंने, देख सकते हैं आप। हवा बहुत तेज चल रही है, असील मेरे ऊपर न चले जाए। ओ आ आ आ आ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा दोस्तों। शौक माशाल्लाह अच्छे से अच्छा शौक दिखा रहा हूँ आप सब भाइयों को। आ आ आ आ आज हवा भी माशाल्लाह बड़ी तेज चल रही है। आ आ आ इसमें एक दो खेलने कबूतर भी हैं। खेल शहजादे खेल। ये आगे हैं शहजादे जी, इसमें माशाल्लाह बना भी रहे हैं कबूतरों को। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा दोस्तों। शौक कैसा दिखाता हूँ, कहाँ कहाँ से मेरा शौक देखते हैं वो भी कमेंट्स में लाजमी बताया करें ताकि आपको अच्छा शौक देखने को मज़ीद मिले। ये देख सकते हैं दोस्तों, ये देखें दोस्तों, कबूतर बना भी रहे हैं हम। कैसा शौक दिखा रहा हूँ आपको माशाल्लाह। आ जाओ शहजादों आ जाओ। ये देखें गाइस, ये शौक करें। आ जाओ शहजादों आ जाओ। ये शहजादे हैं जी हमारे। अरे यार कैसी मस्ती कर रहे रे बाबा। ये देखें जी, आहा मस्ती लाजवाब मस्ती करता है रे बाबा। ये देखें, यही मस्ती, कबूतर गुड़क रहा हो, पूरी छत पे घूमे, इंजॉय करे, यही ठप ठप का मज़ा है सिर्फ। आहा यही शहनशाही कबूतरबाजों के लिए। लड़ाना तो है ये, लेकिन ये चीज़ बड़ी ज़बरदस्त लगती है मुझे। आप लोगों को क्या अच्छा लगता है वो भी बताया करें कमेंट्स में कि आप लोग लड़ा कर खुश हैं या ऐसे ही बस कबूतर मस्ती करते रहें पूरी छत पर ठप ठप लगे रहे।
मुझे ये शौक़ अच्छा लगता है जी। कबूतर बस ऐसे ठप ठप करते रहें और मस्ती करते रहें, गुटकते रहें, ये शौक़ है जी मेरा। आप लोग भी लाजमी बताया करें कि आप लोगों को कैसा शौक़। और मैं ये दोस्तों से कहूँगा कि परिंदा रंगीन रखा करें। अब देखें ना, छत पे फिर रहे हैं कुछ परिंदे तो कितना खूबसूरत लग रहे हैं। आप भूरे गाबरे रखेंगे, दाना वो भी खाएंगे और दाना ये भी खाते हैं। लेकिन इंसान शौक़ करे तो अच्छा करे। अगर कोई मेहमान आए आपकी छत पे, कोई दोस्त आए, तो ये ज़रूर कहे कि शौक़ आपने माशाल्लाह बड़ा खूबसूरत शौक़ किया हुआ है। दिल खुश होता है इंसान का जब कोई तारीफ़ करे शौक़ की। तो दोस्तों, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करते रहें। आप सबकी सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है। प्लीज़ प्लीज़ मेरी लॉन्ग वीडियो वॉच करके कमेंट्स में ज़रूर बताया करें ये क्या हरकत हो रही है जी। असीलों के शौक़ किया हुआ है, असील भी बताएं। असीलों का नहीं पता चलता कि असील कैसे होने चाहिए। बाजी लगानी है तो असील बाज अगर कोई देख रहा है मेरा शौक़, तो वो कमेंट्स में ज़रूर बताए कि मेरे असील कैसे हैं। एक ही है, एक दो मेरे ख्याल अभी ऊपर चढ़ गया है। एक ही असील है, एक दो और असील है। ये रहा जी, एक असील ये आ गया जी। कमेंट्स में ज़रूर बताया करेंगे असील मेरे कैसे हैं। ये देखिए, गर्मी बहुत आ गई है, बहुत तेज़ धूप निकलती है आजकल। अल्लाह पाक करम करें। आजो शहज़ादों, आजो शहज़ादों, आजो। ये मेरे शहज़ादे हैं जी। बातिये का शौक़ करें डबल कलर में। मज़ीद बातिये भी आ रहे हैं, अल्लाह नज़र बद से बचाए। शौक़ अच्छा लगा करे तो कमेंट्स में ज़रूर माशाल्लाह या ब्यूटीफुल, खूबसूरत, ये वो लिख दिया करें, हौसला अफजाई कर दिया करें। आप सबके लिए मेहनत कर रहा हूँ मैं, ताकि आप शौक़ करें तो अच्छा शौक़ करें। नुस्खे भी बताऊँगा आप सबको, ये नहीं कि नुस्खे नहीं बताए जाएंगे, नुस्खे भी बताया करूँगा आप सब भाइयों को, ताकि आप भी अपने एरिए में जहाँ पे भी शौक़ करें, अगर उड़ाते हैं तो आपका कबूतर अच्छा शौक़ करवाएं आपको। आह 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 आओ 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 आओ, आजो मेरे शहज़ादों, आजो। आह आह ऐसे ही मेरा यूट्यूब चैनल माहिर वकास शराजी पिजन को सब्सक्राइब करते हैं, लाइक करें। मिलते हैं जी अगले व्लॉग में। अल्लाह हाफिज़।